हेलो मेरे भाई, ये लोग कैसे हैं? जैसे कि देख सकते हैं, ये अपना डाइकिन का डेक्टेबल एसी है 8.5 टन का। इसमें प्रॉब्लम क्या है कि नॉइस बहुत तेज़ आ रहा है। जैसे कि देख सकते हैं, आप लोग आवाज़ सुन पा रहे होंगे, ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। इसमें आप लोग से भाई यही क्वेश्चन है कि किस चीज़ का प्रॉब्लम है। जिस भाई को पता है वो कमेंट करे। देख सकते हैं कितना तेज़ नॉइस आ रहा है। पीसीबी का प्रॉब्लम है कि क्या प्रॉब्लम है, वो भाई कमेंट करे मेरे को। ठीक है भाई।